हेलो, गुड मॉर्निंग। ये मेरा स्नेक प्लांट है, सबसे सुंदर वाला, रेयर वाला, और इसका नाम है किंग कोबरा। शायद इसका लुक्स का वजह से नाम मिला है इसको। और ये ना सबसे इसका अच्छा बेनिफिट एक है बढ़िया वाला, ये रात को ऑक्सीजन जनरेट करता है। ये सिर्फ नहीं, बाकी स्नेक प्लांट भी, इसलिए इसको एडवाइस करता है बेडरूम में जहाँ में सोता है ना वहाँ में रखने के लिए। थैंक यू। आज के लिए इतना ही। नाइस डे।